काली बिल्ली बहुत उदास थी क्योंकि उसकी मालकिन एक नए जानवर को अपने घर लाई थी, जिसकी वजह से लड़की फिर उस पर ध्यान देना बंद कर देती है, बल्कि वह तो काली बिल्ली को अपने से दूर भी करने लगती है। जो सब देखकर बिल्ली बहुत उदास हो गई। मगर जब ये बात उसके पड़ोसियों को पता चली तो वह लोग काली बिल्ली को खुश करने आ गए और वह उसके लिए खाने की काफी चीजें अपने साथ भी लाए थे, जो सभी चीजें बिल्ली को बहुत पसंद थी, जिन्हें देखकर फिर काली बिल्ली तुरंत ही खुश हो गई।